फर्स्ट एक्सपीरियंस था और इधर मेरी रेस खेला है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सेकंड पोजीशन है। और देखने के लिए आए हैं, हमें बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा इंतज़ाम है, हमें बहुत मज़ा आया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत डेडिकेटेड, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमारे साथ इस इवेंट में पूरी शरीक है इसकी कामयाबी में। माशाल्लाह मेहनत की उनकी डेडिकेशन, डे नाइट स्ट्रगल। थैंक यू विद योर वैल्यूएबल प्रेजेंस। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू। एंड आल्सो द फादर ऑफ द, थैंक यू फॉर मेकिंग द इवेंट कलरफुल। अच्छा, मोटरवे पुलिस की तरफ से मजरूक साहब, प्रेसिडेंट फ्रंटियर पर 4 क्लब बाबर खान यूसुफ सही, प्लीज आप आए। बाबर साहब का, अजहरुल साहब का, डीसी साहब का, डीपीओ साहब का, आरपीओ साहब, डीपीओ नौशहरा, डीपीओ स्वाबी, एसी स्वाबी, तमाम पार्टिसिपेंट्स जो कि मुख्तलिफ इलाकों से आए हैं उनका, और मीडिया। बाबर खान यूसुफ सही की सर एक ग्रुप तस्वीर निकालते हैं।